हेलो गाइस, कैसे हो। आज मेरी स्कूटी ख़राब हो गई थी, तो आज बच्चों को स्कूल से लाने के लिए रिक्शा भी नहीं मिली। आज हम पैदल पैदल चल के आ रहे हैं और दोनों बच्चे देखो बहुत परेशान हो गए हैं। मुन्नू ने तो बैग को आगे टांग लिया है और ये देखो बाबू ने भी। और मेरे चलते चलते बिल्कुल ही पैर टूट चुके हैं, क्योंकि आज हमें रिक्शा भी नहीं मिली है। कल शाम को बहुत तेज़ बारिश हुई तो स्कूटी में पानी चला गया और स्कूटी ख़राब हो गई है। अब देखते हैं, घर जाती हूँ, स्कूटी को ठीक करवाने के लिए लेके चलते हैं। बाय बाय।